अरे भैया मैं तरबूज खा लेता हूँ। अरे मेरा तरबूज फोड़ दिया इस लड़की ने, मेरा संतरा फोड़ दिया, मेरा सेब, मेरा खिलौना। अबे मेरा दूसरा खिलौना मत तोड़ना, इसको मत तोड़ना। अरे भैया मम्मी मारेंगी हमें, ये सब्जी ना तोड़ दे, इसको रोक लो ना। देखो इसने तो अपनी सब्जी भी तोड़ दी है, अपनी केला तोड़ देगी, रोक लो इसको। भाई छोटे मेरे से ना बहुत बड़ी गलती हो गई है। अरे भैया क्या हो गया, क्या गलती हो गई आपसे? और देखो ये लड़की तोड़फोड़ कर रही है। ओए छोटे मैंने ना इस रोबोट गर्ल को गलती से चला दिया। अब ये जब रुकेगी तो सभी वीडियो लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अपना नाम कमेंट करेंगे।